एक हरे भरे जंगल में एक रंग बिरंगा तोता रहता था। उसी जंगल के पास एक सादा सा कबूतर भी रहता था। तोता अपनी सुंदर आवाज और चमकीले पंखों पर बहुत घमंड करता था, जबकि कबूतर शांत और मददगार था। एक दिन तेज आंधी आई, तोते का घोंसला टूट गया और वो घायल हो गया। कबूतर ने बिना देर किए उसे अपने घोंसले में शरण दी और उसकी देखभाल की। कुछ दिनों बाद तोता ठीक हो गया। उसे समझ आया कि असली सुंदरता पंखों में नहीं बल्कि दिल में होती है। उस दिन से तोता और कबूतर पक्के दोस्त बन गए और हमेशा एक दूसरे की मदद करने लगे। फिर भी फटाक से लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया। सीख सच्ची दोस्ती रूप से नहीं, दिल से होती है।